Wavy curve method is one of the most easiest way in calculus to solve the inequality involving functions. नमस्कार आदाब सत श्री अकाल इस लेक्चर में हम वेवी कर्व मेथड का हेल्प से इन इनइक्वालिटीज को सॉल्व करेंगे एंड देयर विल नॉट बी एनी कंफ्यूजन एनी डाउट टू यूज दिस मेथड आफ्टर दिस लेक्चर दिस इज माय प्रॉमिस सो व्हाट इज द क्वेश्चन क्वेश्चन इज fx is equals to sin x minus 1 by 2 into ln x minus 1 ka whole square x minus 2 tan x minus root 3 upon e to the power x minus e square x minus 3 whole square into cos x. All right. So what is the first step? First of all, you have to put your fx is equals to 0. Okay. So if we shall put fx is equals to 0, then what will happen? Sin x minus half is equals to 0. So sin x minus half is equals to 0. This means sin x is equals to half. Also remember, you have to solve this inequality in this interval. This is given 0 to 2 pi. So we have to take all those x on which sin x is going to become 1 by 2 in this interval. And hum jante hain ki sin x half hota hai kahan pe? Pi by 6 pe. And pi minus pi by 6, matlab second quadrant mein, pi minus pi by 6, matlab second quadrant mein, ye bhi 0 se 2 pi ke beech aayega, 5 pi by 6 पे भी sin 5 pi by 6 क्या होता है? Half होता है. And that's why we have taken these two values. Pi by 6 and 5 pi by 6. For which sin x is equals to half. Alright. Now, ln x minus 1 का whole square. So, these two roots have come from sin x is equals to half. Alright. Now, ln x minus 1. ln x minus 1 is equals to 0. This means what? Ln x is equals to 1. This means x is equals to e to the power 1 means e. So this root has come after putting this one is equals to 0. X minus 2. So 2 has come after putting this one is equals to 0. And tan x is equals to root 3. What does this means? Tan x is equals to root 3. Then you know that at pi by 6 it comes root, sorry, at pi by 3, tan pi by 3 is root 3. And one more thing, that tan pi plus pi by 3 is tan pi by 3, which is tan 4 pi by 3. So this 4 by pi by 3 lies in this interval. That's why we have taken 4 pi by 3. So after putting tan x minus root 3 is equals to 0, we have two roots, pi by 3 and 4 pi by 3. Ab aa jaiye denominator pe. To dekhiye e to the power x minus e a square. इसको जब 0 पुट करेगा e to the power x minus e a square को जब 0 पुट करेगा तो e x बराबर e a square इसका मतलब x बराबर 2 तो देखिए x बराबर 2 यहां denominator से भी आ रहा है numerator से भी आ रहा है ठीक है दो बार आ रहा है x is equals to 2 ठीक है x minus 3 का whole square तो x is equals to 3 आ जाएगा and cos x is equals to 0. तो cos x is equals to 0 कहां कहां पे मिलेगा? Cos x is equals to 0. Cos x is equals to 0. This means cos pi by 2. So x is equals to pi by 2. And again, cos pi plus pi by 2. Okay? Sorry, 2 pi minus pi by 2. So in that case, we shall get cos 3 pi by 2. तो ये जो दो roots मिल रहा है, pi by 2 और 3 pi by 2, ये cos x को 0 put करने से आया है. तो इस तरीके से आपने देखा कि after putting fx is equals to 0, we got these roots. Now, you should remember three things. First of all, don't forget the roots which has come after putting the denominator is equals to 0. डिनोमिनेटर को 0 पुट करने से जो रूट्स आए हैं ना उस सब को सबसे पहले मार्क कर लो सबसे पहले सर्कल कर लो सो e टू द पावर x माइनस e टू द पावर 2
यहां से x इज इक्वल टू 2 आया था, इसको हमने सर्कल कर लिया है रेड सर्कल. x इज इक्वल टू 3 भी डिनोमिनेटर को पुट करने से आया रेड सर्कल. cos x भी 0 पुट करने पे पाई बाई 2 एंड 3 पाई बाई 2 आया, सो रेड सर्कल. सो दीज फोर रूट्स कम्स फ्रॉम बाय पुटिंग डिनोमिनेटर इज इक्वल टू 0. तो सबसे पहले यहां पे हम इन रूट्स पे रेड सर्कल लगा देगा 2, 3 pi by 2 and 3 pi by 2. All right, red circle. Why? This means we shall not include the points which has come after putting the denominator is equals to 0. Denominator ko put karne se जो जीरोस आए हैं, जो रूट्स आए हैं, उसको कभी भी शामिल नहीं करेंगे. दैट्स व्हाई द सर्कल्स हियर. ओके, दिस इज द फर्स्ट थिंग. सेकेंड थिंग, व्हाट आर द सिंपल रूट्स एंड मींस सिंपल पॉइंट्स एंड डबल पॉइंट्स. अब आपको क्या करना होगा, मल्टीप्लिसिटी देखना होगा. यहां पे देखिए, जैसे साइन एक्स माइनस 1 बाई 2, तो साइन एक्स माइनस 1 बाई 2, ये जो दोनों रूट्स आए हैं पाई बाई 6 एंड 5 पाई बाई 6, ये दोनों वन टाइम रिपीटेड है, क्योंकि इसका जो पावर है ये 1 है, इसका मल्टीप्लिसिटी 1 है. इसीलिए पाई बाई 6 एंड 5 पाई बाई 6 जो है ये आपका सिंपल रूट्स है. ठीक है, तीन चीज़ें याद रखना कि डिनोमिनेटर को जीरो करने से कौन कौन से रूट्स आए, दूसरी बात सिंपल रूट्स कौन सा है, डबल पॉइंट्स कौन सा है, मतलब सिंपल पॉइंट्स डबल पॉइंट्स कौन सा है, इस तरीके से. तो जिसका मल्टीप्लिसिटी ऑड होगा, जिसका मल्टीप्लिसिटी ऑड होगा उसको हम लोग बोलेंगे सिंपल पॉइंट्स, जिसका मल्टीप्लिसिटी इवन होगा उसको बोलेंगे डबल पॉइंट्स. दिस इज इंपॉर्टेंट एंड यू मस्ट रिमेंबर दिस. ठीक है, तो यहां पे अब ln x माइनस 1, यहां पे देखिए ln x माइनस 1 यहां से हमें e मिला था रूट के तौर पे, और इसका पावर 2 है, मतलब जो रूट e है इसका मल्टीप्लिसिटी 2 है, मतलब इवन मल्टीप्लिसिटी मिला है, तो इसीलिए ये डबल पॉइंट हो गया. x माइनस 2, अब देखिए डबल पॉइंट्स में 2 भी है, और आपको यहां पे केयरफुल रहना होगा, x इज इक्वल टू 2 न्यूमरेटर से भी आया था डिनोमिनेटर से भी आया था. We got this x is equals to 2 from the numerator as well as from the denominator. So, for the first time it comes from the numerator, and after putting this one is equals to 0, we got it again. So, its multiplicity is 2 because it has come 2 times. Okay, so multiplicity is even and therefore this is a double point. So, 2 is the double point. And now, x minus 3 ka whole square. So, you can see the multiplicity of 3 is 2 as well. So, the multiplicity of 3 is even. Therefore, this is double points. So, we have marked these points that 2, 3 and e are the double points. Rest points are simple points. And there is a rule in wavy curve method. If you have double points, then the curve remains in the same side. And if you have simple points, means except 2, 3 and e, all the rest roots from this are simple roots. 2, 3 और e को छोड़ के बाकी जितने भी roots हैं वो सब के सब simple roots हैं. और जहां पे simple root होगा तो curve crosses both sides. देखिए ये जो आपको number line पे हमने सारे roots को लिख दिए हैं, ठीक है, कैसे लिखेंगे, जैसे सबसे पहले left में क्या होगा, सबसे छोटा, तो देखिए 0 से 2 pi के बीच सारे roots को लिखना है, तो left most में 0 हो जाएगा, 0 से बड़ा pi by 6, pi by 6 से greater pi by 3, pi by 3 से greater pi by 2, pi by 2 से greater 2, 2 से greater 5 pi by 6, ये जो roots है इसको हम increasing order में from left to right लिख देंगे. और उसके बाद जो हमारा डिनोमिनेटर को जीरो पुट करने से जो रूट आया था उस पे सबसे पहले हम सर्कल लगा देंगे कि भैया ये पॉइंट्स हम इंक्लूड नहीं करेंगे. इसके बाद क्या करेंगे, डबल पॉइंट्स 2, 3 एंड ई, 2, 3 एंड ई, ये आप मार्क कर लीजिए यहां पे, 2 जो है
सॉरी ये इस तरीके से कन्फ्यूजन हो जाएगा, ऐसे मैं मार्क कर देता हूँ। ये देखिए 2, 3 and E, ये तीनों डबल पॉइंट्स हैं और डबल पॉइंट्स में जो कर्व है वह सेम साइड में रहेगा, क्रॉस नहीं करेगा। अभी जब इसको मैं ड्रॉ करूँगा, वेवी कर्व जब ड्रॉ करूँगा तो बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। और अगर सिंपल पॉइंट्स है तो कर्व दोनों साइड में होगा, ऊपर भी होगा नीचे भी होगा, क्रॉस कर जाएगा। ठीक है, अब क्या करना होता है, अब आपको क्या करना होता है कि जो राइट मोस्ट इंटरवल है उस राइट मोस्ट इंटरवल का साइन आप चेक कर लीजिए कि 3π/2 से 2π के बीच अगर कोई भी वैल्यू fx में रखेंगे तो वो पॉजिटिव देगा कि नेगेटिव देगा। अगर पॉजिटिव देगा तो कर्व ऊपर से आएगा, अगर नेगेटिव देगा तो कर्व की शुरुआत नीचे से होगी। अब 3π/2 से 2π के बीच हम वैल्यू रखते हैं। यहाँ पे देखिए 3π/2 से 2π अगर हम क्वाड्रेंट में देखें तो ये 3π/2 से 2π इस क्वाड्रेंट में अगर हम देखें तो फोर्थ क्वाड्रेंट में साइन नेगेटिव होता है, तो नेगेटिव एंड माइनस हाफ, तो ये नेगेटिव साइन दे देगा। ये तो भैया कोई भी एक्स रख दो होल स्क्वायर है तो ये पॉजिटिव देगा। 3π/2 कहने का क्या मतलब है, 3 के जगह पे 3.14 रखिए एंड देन यू शैल गेट व्हाट, 3 × 3.14/2 एंड ओके विच इज सर्टेनली ऑलमोस्ट इक्वल टू 4 और समथिंग लाइक दैट। तो 4 − 2 पॉजिटिव, एग्जैक्ट वैल्यू मैंने नहीं बताया लेकिन 2 से तो ग्रेटर x है अगर हम 3π/2 से 2π के बीच लेंगे। एंड tan x − √3, तो tan x इन द फोर्थ क्वाड्रेंट इज नेगेटिव एंड देयरफॉर दिस इज नेगेटिव। सो नेगेटिव पॉजिटिव पॉजिटिव नेगेटिव, सो फाइनल साइन ऑफ द न्यूमरेटर इज प्लस। ऑल राइट, इन द डिनोमिनेटर इफ यू शैल पुट e^x एंड x इज समथिंग ग्रेटर देन 2, बिकॉज 3π/2 से 2π के बीच कोई भी वैल्यू आएगा तो वो 2 से ग्रेटर होगा, तो ये जो वैल्यू है दिस इज ग्रेटर देन e^2, देयरफॉर दिस विल गिव यू पॉजिटिव। दिस इज द होल स्क्वायर ऑफ एनीथिंग, देयरफॉर पॉजिटिव। एंड इन द फोर्थ क्वाड्रेंट कॉस इज पॉजिटिव, सो पॉजिटिव अपॉन पॉजिटिव गिव्स पॉजिटिव एंड देयरफॉर वी शैल स्टार्ट फ्रॉम द एबव द लाइन। हमें ऊपर से शुरू करना होगा, क्यों, क्योंकि ये पॉजिटिव आ गया 3π/2 से 2π के बीच। अब चलिए ऊपर से शुरुआत करते हैं, ये लीजिए आ गया 3π/2 पे। ठीक है, अब 3π/2 जो है वह सिंपल पॉइंट है कि डबल पॉइंट है, सिंपल पॉइंट है तो क्रॉस कर जाएगा और क्रॉस करके हम आ जाएगा 4π/3 पे। 4π/3 भी सिंपल रूट है तो सिंपल रूट में बताया है कि क्रॉस करेगा, लाइन क्रॉस करेगा, तो चलो ये आ गया। ठीक है, अब देखिए 3 पे पहुंच गया और 3 है डबल पॉइंट, तो 3 में क्या होगा कि 3 से E तक आने के लिए हम इस लाइन को क्रॉस नहीं करेंगे, इधर नहीं आएंगे क्योंकि डबल पॉइंट है और डबल पॉइंट में लिखा है द कर्व रिमेंस इन द सेम साइड, तो इसीलिए ये E पे पहुंच गए, E भी डबल पॉइंट है तो फिर क्रॉस नहीं करेंगे, क्यों, क्योंकि डबल पॉइंट है एंड देयरफॉर इन द सेम साइड। 5π/6 इज द सिंपल रूट, देयरफॉर क्या होगा, क्रॉस करेंगे और 2 पे आ जाएंगे, बट अगेन 2 इज व्हाट, 2 इज डबल पॉइंट, देयरफॉर अब ये क्रॉस नहीं कर सकते हैं, हम इस कर्व के उधर नहीं जा सकते क्योंकि डबल पॉइंट है एंड डबल पॉइंट में क्या लिखा है, द कर्व रिमेंस इन द सेम साइड, देयरफॉर दिस इज गोइंग टू हैपन। एंड अगेन π/2 हमारा क्या है, सिंपल पॉइंट है तो क्रॉस कर जाएगा, π/3 भी हमारा सिंपल पॉइंट है तो क्रॉस कर जाएगा एंड π/6 भी हमारा सिंपल पॉइंट है तो ये क्रॉस कर जाएगा। सो दिस इज योर वेवी कर्व, यही आपका वेवी कर्व है और यह वेवी कर्व किस तरीके से एक साथ इन चारों के चारों जो इनइक्वालिटीज दिख रही है, इन चारों का सॉल्यूशन एक साथ
दे देगा यह वेवी कर्व, एक साथ दे देगा। मतलब कि आप वेवी कर्व बनाना सीख जाओ और एक साथ चार चार इनइक्वालिटी को सॉल्व कर सकते हो। नाउ व्हाट इज द सॉल्यूशन ऑफ एफएक्स ग्रेटर देन जीरो? सो वी शैल टेक ऑल द इंटरवल्स for which the curve is above, because we have to get fx strictly greater than 0. So you can see 0 to pi by 6, 0 to pi by 6. Okay, we shall not include 0 and pi by 6, because at 0 and pi by 6 it will become 0. But we need strictly greater than 0, that's why. So 0 to pi by 6 in open interval, union. Again, you can see pi by 3 to pi by 2. So pi by 3 to pi by 2, union. 5 pi by 6, again, above the curve. E to pi by 3, again, above the curve. 4 pi by 3. So from pi by 6 to 4 pi by 3. That's why pi by 6 to 4 pi by 3, kyunki curve upar hi hai. Again, 3 pi by 2 to 2 pi in the last section. You can see 3 pi by 2 to 2 pi. Curve is above the line. So, yahan se 3 pi by 2 se 2 pi. Theek hai, lekin aapko ye yaad rakhna chahiye ki denominator ko 0 put karne se jo points aaya usko exclude bhi karna hai. Ab dekhiye 5 pi by 6 to 4 pi by 3. 3 is a point which has come from the denominator. और यहां पे सर्कल लगा हुआ है तो 3 को इसलिए रिमूव कर देंगे, बट यू विल से दैट e तो डिनोमिनेटर से नहीं आया था तो e को क्यों रिमूव किया? सो यू कैन सी इफ यू शैल पुट e हेयर, सो ln e इज 1 एंड 1 माइनस 1 बिकम्स 0, सो इन दिस केस fx विल बी इक्वल्स टू 0, लेकिन fx तो स्ट्रिक्टली ग्रेटर देन 0 है, दैट्स व्हाई वी हैव रिमूव्ड e आल्सो. 3 has removed because 3 has come after putting the denominator is equals to 0. That's why we have removed 3 from this set. And e has removed because at e, fx becomes 0, but we need fx strictly greater than 0. So yes, this is your answer for fx greater than 0. Now, for fx greater than or equal to 0, so you have to include those points on which fx becomes 0 as well. So, we have included pi by 6, because at pi by 6, sin pi by 6, it becomes half, and half minus half 0. That's why this is a closed bracket here. So, 0 to pi by 6. Again, pi by 3 to pi by 2, but we have not included pi by 2. Why? Because this pi by 2 has come after putting the denominator is equals to 0. That's why pi by 2 ko shamil nahi kiya hai. Kyunki pi by 2 jo aya hai, wah cos x ko 0 put karne se aya hai. Denominator wale point mein, yahan pe pi by 2 pe circle hai, red circle, jo ki ye batata hai ki pi by 2 ko kisi bhi kimat pe shamil nahi karna hai, isliye open hai. 5 pi by 6 to 4 pi by 3. So 5 pi by 6 to 4 pi by 3. Okay? और बाद में देखना 3 को रिमूव कर देगा, ठीक है? Union 3 pi by 2 to 2 pi. So 3 pi by 2 पे circle है. 3 pi by 2 has come after putting the denominator is equals to 0. Therefore the circle is open interval. So open interval 3 pi by 2 to 2 pi, and 3 has excluded. 3 को हमने हटा दिया है. क्यों? क्योंकि 3 जो आया था वह denominator को 0 put करने से आया था, और denominator 0 हो जाएगा तो function undefined हो जाएगा, इसीलिए denominator को 0 put करने से जो points आता है उसको सबसे पहले remove कर देते हैं. तो इस तरीके से इसका जो solution होगा fx greater than or equal to 0, उसका solution ये आएगा, ठीक है? All these union of all these intervals excluding 3. तो आपने देखा कि कैसे after making this wavy curve we can easily conclude the facts for which value of x fx is going to become strictly greater than 0 or fx is going to become greater than or equal to 0. Now this is your homework to find fx less than 0, and it is very easy to see this is less than 0 from
you can easily see that the answer should be where the curve is below the x-axis, below this line. So x belongs to pi by 6 to pi by 3, pi by 2 to 2, and 2 to pi by 6. So ye ho jayega pi by 2 se 5 pi by 6, and 4 pi by 3 to 3 pi by 2. ठीक है, तो इसको आप लिख लेना. और इसमें से किसको इंक्लूड करना है, किसको एक्सक्लूड करना है, ये हमने बहुत अच्छे से डिस्कस किया है. तो सॉल्व दीज टू क्वेश्चंस एंड डू द कमेंट सेक्शन में आप बताइए कि आपका आंसर क्या आया है, और कोई भी डाउट है तो उसको भी बताइए. तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में कुछ नए कॉन्सेप्ट्स के साथ. तब तक पढ़ते रहिए, लिखते रहिए, सब्सक्राइब कीजिए और देखते रहिए. बहुत बहुत धन्यवाद.